Hello everyone. In this video, we will discuss about the gametogenesis, the chapter human reproduction. Gametogenesis का मतलब होता है gametes and genesis का meaning होता है formation. So the process of the formation of gametes in human beings that is called gametogenesis. So in human beings, primary sex organ, testes in males and ovaries in females. These produce sperms and ovum. Sperm and ovum जो होते हैं, these are the gametes. Sperm जो होते हैं, वो gametes होते हैं males के, और ovum जो होते हैं, वो gametes होते हैं females के. Ovum is produced by the ovaries in female and sperm is produced by males in testes. तो ये जो sperms और ovum होते हैं, these are the gametes. ये बनते हैं human beings में, in males and female. This process is called gametogenesis. Gametes का बनना क्या कहलाता है? Gametogenesis. दोनों ही males और females, दोनों के ही sex organs में ये अकर होते हैं. जब gametes बनते हैं, these sperm and ovum, ये जो बनते हैं, these formed are haploid cells. इनकी जो cells होती हैं, वो haploid होती हैं, मतलब n number of cells. Haploid का मतलब होता है half the number of chromosome, मतलब 46 अगर chromosome है, तो 23 chromosomes जो हैं, sperms में होंगे, and 23 जो हैं, वो ovum में होंगे. तो these are haploid cells. दोनों Both mitosis and meiotic division occur in gametogenesis. तो जब ये process होता है, जब gametes बनते हैं, तो दोनों ही process होते हैं, mitosis भी होता है और meiotic cell division भी होता है. This we will discuss in this video also. Mitosis का मतलब होता है एक ऐसा division जिसमें जब कोई भी cell divide होती है, तो उसके जितने number हैं, उतने ही number produce होते हैं. जैसे अगर 46 हैं, तो 46 ही daughter cells में produce होंगे. And meiotic में क्या होगा? जब कोई भी chromosome divide होता है, तो उसका reduction हो जाता है. मतलब half the number of chromosome produced होते हैं. तो ये जो है condition है gametogenesis की. सबसे पहली बात तो ये है कि male और female दोनों ही sex organ में अकर होते हैं. ये haploid cells होती हैं और mitosis और meiotic division अकर होता है gametogenesis में. Now इस gametogenesis में हम दो process पढ़ेंगे. पहला है spermatogenesis और दूसरा है oogenesis. Spermatogenesis जो process होता है, ये males में होता है. तो this first we will discuss this in this video. Spermatogenesis का मतलब क्या होता है? नाम से ही पता चल रहा है spermato. Spermato का मतलब होता है sperms and genesis का मतलब होता है formation. So the process of the formation of sperm in males that is called spermatogenesis. Sperms का बनना क्या कहलाता है? Spermatogenesis. तो it is the formation of haploid. अभी बताया ही है जो भी gametes बनेंगे वो कैसे होंगे? Haploid होंगे, microscopic होंगे, functional male gametes होंगे, that is spermatozoa from the diploid reproductive cell or germ cell. तो जिससे ये produced होंगे वो cell कैसी होगी? That is diploid. वो diploid होगी, उससे जो number आएगा that is haploid. तो जो germ cell होगी उसे हम कहते हैं spermatogonia of the testes of male organism, it begins at puberty. और ये puberty से ही start हो जाती है जब sex organ develop होना हो जाते हैं. तो ये जो spermatogenesis है, इसमें क्या होता है? Sperms का बनना, जो कि haploid है, microscopic है और functional male gamete. अब mechanism ये होता कैसे है spermatogenesis? किस तरीके से spermatogenesis होता है? किस तरीके से sperms बनते हैं? This we will discuss in this video. Now the first is, जिसमें दो condition आती हैं आपकी. पहला तो है formation of spermatid and the second one is spermiogenesis. So the first is formation of spermatids. अब spermatids कैसे बनते हैं? अब इस process में आपके तीन parts आएंगे. पहला है multiplicative phase, next is growth phase and the third one is maturation or meiotic phase. इन तीनों phase से हमें पता चलेगा कि किस तरीके से हमारे spermatids का formation हुआ है. Now the first phase is multiplicative phase. अब पहले मैंने आपको यहाँ पर ये बताया है spermatogenesis में कि जब male gametes बनते हैं, तो male gametes haploid होते हैं और ये haploid cells किससे आते हैं? Diploid cells हैं. तो जो spermatogonia है in males, spermatogonia जो germ cell पहले से ही present है, that is present on the inside wall of seminiferous tubule. Seminiferous tubule के अंदर spermatogonia present होती है. Spermatogonia is the germ cell or diploid reproductive cell. तो ये जो spermatogonia होती है, that multiply by mitotic division. ये mitotic division से multiply होती है और अपना number increase करती है. Each spermatogonium is diploid
होती है और 46 इसके क्रोमोसोम्स होते हैं. As you can see in the diagram, this is the diagram of the spermatogonium. ये spermatogonium क्या है? एक तरीके की germ cell है जो कि किसमें present है? In males. तो ये जो spermatogonium है, ये diploid number of chromosome की है, 46 number of chromosome है. ये क्या होगी spermatogonia? ये mitosis से इसका differentiation होगा. ठीक है? इससे माइटोसिस से इसका डिफरेंशिएशन होगा. और ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है? इट इज प्रेजेंट ऑन द इनसाइड वॉल ऑफ सेमिनिफेरस ट्यूबुल. ये क्या है? सेमिनिफेरस ट्यूबुल के अंदर प्रेजेंट होती है. ठीक है? दिस इज द मल्टीप्लिकेटिव फेज. नेक्स्ट इज ग्रोथ फेज. अब क्या होगा? इस फेज में जो डिप्लॉइड स्पर्मेटोगोनिया है वो अपना साइज इंक्रीज करेगी एंड फॉर्म्स प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट. कुछ सम ऑफ द स्पर्मेटोगोनिया कॉल्ड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट पीरियोडिकली अंडरगो मीन्स. सबसे पहले तो क्या होगा? ये स्पर्मेटोगोनियम डिवाइड होगी और क्या बनाएगी? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट. ये देखिए इस डायग्राम में क्या हुआ. स्पर्मेटोगोनिया जब माइटोसिस होगा तो क्या होगा? ये माइटोसिस एक सेल है, इट इज द जर्म सेल. इट डिवाइड्स बाय माइटोसिस. माइटोसिस से जब डिवाइड हुई तो क्या होगा? इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम आए, मतलब 46 के पास, 46 के पास. आफ्टर दैट दिस अगेन डिफरेंशिएशन होगा तो क्या होगा? माइटोसिस डिवीजन ही लगेगा. देन डिप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आए, ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स बन गई. पहले स्पर्मेटोगोनिया जब डिवाइड हुआ तो क्या बना? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट. अब प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट अगेन क्या होगा? आगे डिवाइड होंगी और डिवीजन कौन सा लगेगा? मियोटिक डिवीजन. अभी पहले बताया ही है कि दोनों ही डिवीजन होंगे इसमें, माइटोसिस भी होगा और मियोटिक भी होगा. नाउ प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट अगेन डिवाइड्स बाय मियोटिक डिवीजन. मियोटिक डिवीजन में क्या होगा? हाफ द नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स आएंगे. अब ये जो एक सेल है इसकी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट की, अगेन डिवाइड होगी और क्या होगा? ये दो में डिवाइड हो जाएगी और इसके कितने आएंगे? 23 क्रोमोसोम. दिस इज द फर्स्ट मियोटिक डिवीजन. प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट डिवाइड होगी और क्या बनाएगी? आगे जाकर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनाएगी. अब आप ये देख रहे हैं कि ये जो स्पर्मेटोगोनिया जब डिवाइड होगी, दिस फेज इज कॉल्ड ग्रोथ मल्टीप्लीकेशन फेज. एंड जब प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बन गई, मतलब मियोटिक डिवीजन में जा रही है, तो दिस प्रोसेस इज कॉल्ड ग्रोथ फेज. अभी हमने ये डिस्कस ही किया है ग्रोथ फेज. नाउ नेक्स्ट फेज इज मैच्योरेशन और मियोटिक फेज. जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है वो अपनी पहली फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कंप्लीट करेगी, जहां पे दो इक्वल हैप्लॉइड सेल बनेंगे. दैट इज कॉल्ड सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट व्हिच हैव ओनली 23 क्रोमोसोम ईच. सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट आगे दोबारा सेकेंड मियोटिक डिवीजन में जाएगी तो 4 इक्वल हैप्लॉइड स्पर्मेटिड्स बनेंगे जिनके पास 23 क्रोमोसोम्स होंगे. यू कैन सी इन द डायग्राम, ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जब मियोटिक डिवीजन में जाएगी तो दो सेल में डिवाइड होगी, दैट आर कॉल्ड सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स. अगेन दिस, ये जो दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है अगेन सेकेंड मियोटिक डिवीजन में जाएंगी, दैट इट फॉर्म 4 हैप्लॉइड स्पर्मेटिड्स. दिस स्पर्मेटिड्स डिफरेंशिएशन करने के बाद क्या होगा? स्पर्म्स का फॉर्मेशन होगा, मतलब स्पर्मेटोजोआ का फॉर्मेशन होगा. तो दिस इज द प्रोसेस ऑफ द स्पर्मेटोजेनेसिस. क्या हुआ यहाँ पर भी देख लेते हैं. जो स्पर्मेटोगोनियम थी वो हमारी एक डिप्लॉइड जर्म सेल थी, ये डिवाइड होगी, क्या बनाएगी? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनाएगी. प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट मियोसिस करके सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनाएगी. स्पर्मेटोसाइट सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट अगेन डिवाइड होगी, देन इट फॉर्म स्पर्मेटिड्स. एज यू कैन सी हियर, स्पर्मेटिड्स आगे डिवाइड होंगे और क्या बनाएंगे? स्पर्मेटोजोआ. और जो स्पर्मेटोजोआ बनेंगे उनके पास कैसे क्रोमोसोम्स होंगे? 23 क्रोमोसोम्स. नाउ नेक्स्ट प्रोसेस इज, ये तो था स्पर्मेटिड का प्रोसेस, स्पर्मेटिड कैसे बने हैं. अब स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मेटोजोआ स्पर्मेटिड से कैसे बनेंगे? स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ बनेंगे, मतलब स्पर्म्स बनेंगे. नाउ स्पर्मेटिड्स जो है दैट आर ट्रांसफॉर्म्ड इनटू स्पर्मेटोजोआ बाय द प्रोसेस कॉल्ड स्पर्मियोजेनेसिस. स्पर्मियोजेनेसिस का मतलब होता है स्पर्मियो का मतलब होता है स्पर्म और जीनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन. आफ्टर स्पर्मियोजेनेसिस के बाद क्या होगा? देखिए ये जो स्पर्मेटिड्स है डिफरेंशिएशन होने के बाद क्या बन गया इसका? स्पर्मेटोजोआ, मतलब स्पर्म्स फॉर्म हो गए. दिस इज द स्पर्मियोजेनेसिस. स्पर्मेटोजेनेसिस के बाद क्या होगा? ये जो स्पर्म का हेड होगा ये एम्बेडेड हो जाएगा सर्टोली सेल में. सर्टोली सेल जो कि हमारी सेमिनिफेरस, अगर आपने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की
आपने वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने बताया था सेमिनिफेरस ट्यूबुल के अंदर सर्टोली सेल प्रेजेंट होती हैं जो कि क्या करती हैं, वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं। तो ये जो स्पर्मेटोजोआ है ये जब बन जाएगा तो क्या होगा, इसका रिलीज हो जाएगा सेमिनिफेरस ट्यूबुल से बाय द प्रोसेस दैट इज कॉल्ड स्पर्मेशन। तो दिस इज द प्रोसेस ऑफ द This is the process of the spermatogenesis. Now, spermatogenesis जो है वो start हो जाता है puberty के time पर ही, जब सारे functional हो जाते हैं reproductive जो organs हैं आपके वो body में, male की body में वो start करने लगते हैं produce करना gonads, तो puberty की age में start हो जाता है spermatogenesis। क्यों स्टार्ट हो जाता है, ड्यू टू सिग्निफिकेंट इंक्रीज इन द सिक्रेशन ऑफ गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। एक हार्मोन होता है जिसका नाम है GnRH, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन का जो सिक्रेशन है वो बहुत ज्यादा हो जाता है एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी। ये एक हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, अगर इसका लेवल इंक्रीज हो जाता है GnRH का, देन एक्ट्स एट द एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड। हमारी बॉडी में हेड में पिट्यूटरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है, एंटीरियर पिट्यूटरी लोब में यहाँ पर क्या होता है, जो GnRH का जो लेवल है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो जब बहुत ज्यादा लेवल बढ़ जाता है तो इट स्टिमुलेट सिक्रेशन ऑफ टू गोनाडोट्रोपिन, दो गोनाडोट्रोपिन का रिलीज होता है LH एंड FSH। LH होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एंड FSH होता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये LH क्या करता है, इट एक्ट्स एट द लीडिंग सेल, जो लीडिंग सेल हमारी सेमिफेरस ट्यूबुल में प्रेजेंट है वहां पर एक्ट करता है एंड स्टिमुलेट सिंथेसिस एंड सिक्रेशन ऑफ एंड्रोजन, जो एंड्रोजन हार्मोन बनता है मेल में, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बनता है मेल्स में, उसका सिंथेसिस करता है। और कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, लीडिंग सेल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। देन एंड्रोजन जो बना है हमारा इन टर्न स्टिमुलेट द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस, ये प्रोसेस करता है स्पर्मेटोजेनेसिस। और जो FSH हार्मोन है, follicle stimulating hormone है, that acts on Sertoli cells and stimulates secretion of some factor which help in the process of spermiogenesis. Sertoli cell के ऊपर FSH act करता है, जो कि क्या help करता है in the process of spermiogenesis, sperms के बनने में मदद करता है। This is the process of किस तरीके से spermiogenesis start होता है। Now, अब स्पर्मेटिड से स्पर्म का फॉर्मेशन हुआ है तो अब स्ट्रक्चर कैसा होता है स्पर्म का, दिस वी विल सी इन दिस वीडियो। एक माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर होता है दैट इज कंपोज्ड ऑफ हेड, नेक एंड मिडिल पीस एंड अ टेल। प्लाज्मा मेम्ब्रेन एनवेलप्स द होल बॉडी ऑफ स्पर्म। स्पर्म हेड कंटेन्स एन इलोंगेटेड हैप्लोइड न्यूक्लियस, एंटीरियर पोर्शन ऑफ विच इज कवर्ड बाय अ कैप लाइक स्ट्रक्चर दैट इज कॉल्ड एक्रोसोम। यू कैन सी हियर this is head and this is neck and this is middle piece. तो जो पूरी body है वो cover होती है इसकी plasma membrane से, outer covering होती है। जो head का portion होता है, जो anterior portion होता है, that is covered with acrosome. बीच में nucleus present होता है that contain chromosomal material and this is the neck. जब ट्रांसफर होता है जेनेटिक मटेरियल तो यही ट्रांसफर होता है न्यूक्लियस का ही। बीच में मिडिल पीस होता है दैट इज माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होते हैं इसमें बहुत सारे, जो कि एनर्जी सोर्स है ये, यहाँ पे एटीपी स्टोर होती है फॉर स्विमिंग के लिए। तो एक्रोसोम जो होता है दैट इज फिल्ड विद एंजाइम, ये एक्रोसोम आप देख ही रहे हैं यहाँ पे बहुत ज्यादा एंजाइम प्रेजेंट होता है जो कि ओवम को फर्टिलाइज करने में मदद करता है। मिडिल पीस में बहुत ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया होती है जो कि एनर्जी प्रोड्यूस करती है फॉर द मूवमेंट ऑफ टेल दैट फैसिलिटेट स्पर्म मोटिलिटी एसेंशियल फॉर फर्टिलाइजेशन। यू कैन सी हियर। तो ह्यूमन मेल जो होता है दैट इजैकुलेट्स अबाउट 200 टू 300 मिलियन स्पर्म ड्यूरिंग अ क्वाइटस। जब क्वाइटस होता है, जब फर्टिलाइज होता है, जब इंसेमिनेशन होता है, तो 200 से 300 मिलियन स्पर्म मेल ह्यूमन मेल इजैकुलेट करता है फॉर नॉर्मल फर्टिलिटी, जिसमें से 60% स्पर्म की नॉर्मल शेप होती है और साइज होती है, और जिसमें से 40% जो है वो विग्रेस मोटिलिटी दिखाते हैं सिर्फ। स्पर्म As you all know that release from the seminiferous tubule से released होता है, ये transport होते हैं किससे, accessory ducts से। जो accessory ducts मैंने आपको बताई कि male reproductive system में कौन कौन सी थी, vas deferens, vas efferentia और epididymis, reed testis, तो उसके through ये sperms release होते हैं seminiferous tubule से।
Secretion of amidiodarone is vast deferens, seminal vesicle and postrate are essential for maturation and motility of sperm. Sperm की motility के लिए और maturation के लिए इन सब का secretion बहुत essential होता है. जो seminal plasma होता है along with the sperm constitute the semen. Sperms की अगर हम liquid की बात करें, जो हम seminal plasma की हम बात करते हैं, that constitute the semen. तो जो functions होते हैं of male sex accessory ducts and glands are maintained by testicular hormone. That is called androgen. Human being, जो male होते हैं, उसमें जो hormone बनता है, वो androgen बनता है, testosterone बनता है. तो इस testosterone की मदद से और male sex accessory ducts की मदद से और gland की मदद से ये सारे functions जो होते हैं, sperms का बनना, ये सब control होते हैं. तो this is all about the human reproductive system. This is all about the spermatogenesis of the male reproductive system. Thank you.